राघव चड्ढा जी ने प्राइवेट स्कूलों के खिलाफ आवाज उठाकर और री एडमिशन न लेने की बात कहकर पूरी भारत की जनता को जागृत कर दिया। अब हर राज्य में राज्य सरकार प्राइवेट स्कूल के पीछे हाथ धोकर पड़ चुके हैं। अब बिहार में पटना, सिवान, आरा, छपरा, भोजपुर इन 5 जिलों में प्राइवेट स्कूल री एडमिशन के नाम पर पैसे लेना बंद कर दिया। लोग हाथ धोकर प्राइवेट स्कूल के पीछे पड़ गए हैं। थैंक यू राघव चड्ढा जी को इतना बड़ा बदलाव करने के लिए।